Hello, my dear student. Welcome you here in this lecture number 75 for that topic alcohols, phenols, and ethers. Okay. Now we have been learning regarding the nomenclature of alcohols. After learning the classification of alcohol, just we have started the nomenclature of alcohol. We have seen that alcohols, as usual, can be named by two different methods: common method and IVC method. The common name of alcohol is given as alkyl alcohol. So first we have to select the name of the alkyl group, and then accordingly we have to write the word alkyl and then alcohol. And in IUPAC system, the name is written as alkanol. A-L-K-A-N-E, alkanic, humme pehle select karna hai, usme se E nikal dena hai, and then O-L we have to write. So we have seen few examples, I think 6 examples I have given in the earlier table there. So do watch that earlier video, lecture number 74. Usme methanol, methyl alcohol, pahla, dusra ethyl alcohol, tisra N-propyl alcohol, chautha isopropyl alcohol or secondary propyl alcohol, then panchwa N-butyl alcohol, chhata diya hai, that is secondary butyl alcohol. Now the seventh, another isomer of butyl alcohol I have written here. Same formula, C4H9OH. इसके दो आइसोमर पहले हमने देखे हैं, एन ब्यूटाइल स्ट्रेट चेन में सेक ब्यूटाइल, जिसमें सेकेंडरी कार्बन को OH है. ओके, नाउ दिस इज दैट कंपाउंड व्हिच इज रिटन देयर, C4H9OH, CH3CH3CH2OH. नाउ लुक हियर, दिस ग्रुप इज पर्टिकुलरली नोन एज आइसोब्यूटाइल ग्रुप. व्हेनेवर वी आर हैविंग सच अ रेक्टेंगल CH3CH3CH3, दैट सेकंड कार्बन एटम ऑफ द चेन इज हैविंग CH3 and the first carbon, no doubt, having CH3, then that is CH3 twice CH. If you will watch at the end CH3 twice CH, yeah, like this, then definitely it is iso group. तो ये iso होता है common system में. ये ध्यान में रखो अच्छी तरह से. CH3 twice CH corner में होना है. आगे कितने भी carbon होने दो. CH3 twice CH. या रेक्टेंगल में CH3CH CH3 लिखा है. ओके, तो ऐसा अगर है CH3CH CH3 और CH2CH, ये इसको आइसो भी लिख सकते हैं, देन दैट इज डेफिनेटली कॉल्ड एज आइसो. एंड देन हाउ यू विल डिसाइड पेंटाइल ब्यूटाइल व्हाट इट मे बी, काउंट द टोटल नंबर ऑफ कार्बन, टोटल नंबर ऑफ कार्बन आई एम सेइंग. ओके, हियर 1 2 3 4 कार्बन आर देयर, सो इट इज आइसो ब्यूटाइल ग्रुप. It is known as what? Isobutyl group. You all studied lot in that earlier standard there regarding this. पर ये हमेशा students का confusion factor यहाँ पे होता है. ये confusion point है यहाँ पे. Isobutyl यानी उनको लगता है secondary है वो. वैसा नहीं है यहाँ पे. देखो CH3CH CH3CH2. This group is called as isobutyl group and this is alcohol. So its common name is isobutyl alcohol, do remember. Now my question is there, what type of alcohol it is? Can you decide? Now OH is attached to the primary carbon. So iso word se hum confuse ho jate hain. Hume lagta hai ye secondary alcohol hai. Aur secondary alcohol ko hum tick kar dete hain, MCQ aaya to. Par wo nahi hai. That do remember, it is primary alcohol. ये प्राइमरी अल्कोहल है, आइसोब्यूटाइल अल्कोहल. ओके, एंड देन व्हाट इज आईयूपीएसी नेम. नाउ इन आईयूपीएसी सिस्टम 1 2 3 स्ट्रेट चेन में कितने कार्बन हो गए, 1 2 3, यानी प्रोपेन का डेरिवेटिव है. सो इट इज कॉल्ड एज 2-methyl प्रोपेन 1-ol, 2-methyl प्रोपेन 1-ol, या 2-methyl 1-propanol कहते हैं. ओके, 2-methyl 1 2 3, दो नंबर के कार्बन को मिथाइल ग्रुप आया है, दैट्स व्हाई 2-methyl प्रोपेन 1-ol, दैट इज द आईयूपीएसी नेम. और ये भी डेफिनेटली वन नंबर के कार्बन को यानी प्राइमरी है. ओके, इट इज प्राइमरी अल्कोहल. देन नाउ अनदर आइसोमर ऑफ द दैट ब्यूटाइल अल्कोहल, वेयर वी विल फाइंड दैट द स्ट्रक्चर इज लाइक दिस, CH3, एक ही कार्बन को 3 CH3 है, एंड दैट कार्बन इज कैरिंग द OH. That can be written like this also, CH3C, CH3CH3OH. Correct है. ये tertiary carbon हो गया. Okay?
एंड दिस इज दैट एब्रीविएशन, उसको शॉर्ट में लिखना है तो CaCl3COH ऐसा भी लिख सकते हैं, CaCl3COH. सो द कार्बन टू विच थ्री कार्बन आर ज्वाइंड इज ए टर्शियरी कार्बन. ओके एंड दैट्स व्हाई एंड टोटल कार्बन आर फोर. सो इट इज रिटन एज टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल. नो डाउट इट इज व्हाट काइंड ऑफ अल्कोहल देन? टर्शियरी अल्कोहल. व्हाई? बिकॉज दैट इज ज्वाइंड विथ टर्शियरी कार्बन एटम. OH इज ज्वाइंड विथ टर्शियरी कार्बन एटम. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल. वेरी सिंपल, वे बार बार आने वाली चीज है, इसके वजह से मैं इसके ऊपर गौर कर रहा हूँ. ओके, इन सो मेनी रिएक्शंस यू विल मीट दिस कंपाउंड. ये जेंटलमैन को मिलने वाले हैं. अब IUPAC नेम क्या आएगा देखो. सिलेक्ट द लॉन्गेस्ट पॉसिबल स्ट्रेट चेन. अब कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं दैट 1,1-dimethyl इथेनॉल, वैसा नहीं है. ये लॉन्गेस्ट चेन ये है 1,2,3, तीन कार्बन वाली, या 1,2,3 ऐसा भी लिख सकते हैं. ओके, कैसा भी लिखा तो 1,2,3, थ्री कार्बन चेन इज लॉन्गेस्ट चेन. सो प्रोपेन और दो नंबर के कार्बन को मिथाइल ग्रुप है. सो 2-methyl प्रोपेन 2-ol विल बी द IUPAC नेम, बिकॉज OH ग्रुप इज अटैच टू दैट कार्बन नंबर 2. मिथाइल ग्रुप इज ऑल्सो अटैच टू द कार्बन नंबर 2. सो दिस इज कॉल्ड एज 2-methyl प्रोपेनॉल. अब ये दूसरा कंपाउंड जो मैंने लिखा है 9th नंबर का, वो जरा ध्यान से देखो. CH3 twice CH, CH2 taken twice OH, इसका नाम देना है. तो ये स्टाइल से अगर लिखेंगे तो जल्दी ध्यान में नहीं आएगा, तो उसको थोड़ा एनलार्ज करके एक्सपांड करके हम देखते हैं. पर्टिकुलर यहां पर ही मैं लिखना चाहूंगा क्योंकि जगह नहीं है. ओके, तो सेम कंपाउंड आई वुड राइट हियर आल्सो. ओके, यही कंपाउंड CH3 taken twice CH3 CH CH3. ओके, आ गया CH3 taken twice CH. देन CH2 taken twice CH2 CH2 एंड देन OH. आ गया, उसको एक्सपांड कर दो बस, बाकी कुछ नहीं. CH2 taken twice like this with CH. CH2 taken twice like this and then OH. Now numbering should be started from the nearest end of that. अब ये तो IUPAC वाली बात होगी, पर यहाँ पे कॉमन नेम क्या आएगा? 1,2,3,4,5 and this is no doubt iso. So this is isopentyl alcohol. And what kind of alcohol it is? My friend, this is no doubt a primary alcohol. Why? Because OH is joined with primary carbon. Isn't it? ये primary carbon है. अब IUPAC name कैसा देंगे आप? How you will give the IUPAC name then? Numbering should be started from this point. 1,2,3,4. From nearest end of that OH. So 1,2,3,4. तीन number के carbon को methyl group है. So 3-methyl. Butane dash 1-O. सही है? ब्यूटेन चार कार्बन है इसलिए ब्यूटेन, और एक नंबर के कार्बन को OH है, ब्यूटेन 1-O 3-methyl. सो कभी कभी ऐसा आता है एमसीक्यू में, IUPAC नेम ऑफ आइसोपेंटाइल अल्कोहल इज ABCD दिया है. अब आइसोपेंटाइल अल्कोहल का फॉर्मूला अगर आप ठीक तरीके से नहीं लिख सकेंगे, डेफिनेटली यू नॉट बी एबल टू राइट द आंसर करेक्टली. तो वो पहले अच्छी तरह से उसके ऊपर स्टडी करो. ओके, नाउ अनदर इज देयर. ये जो लिखा है CH3 taken thrice CCH2H, उसको भी एक्सपांड करके देखना चाहिए. उसको मैं अब यहां पे लिखूंगा, पर्टिकुलरली आई विल राइट हियर CH3 taken thrice with CH3 with that carbon. ओके, एंड देन CH2OH. देखो व्हाट आई हैव रिटन, CH3 taken thrice CCH2OH, सेम CH3 taken thrice CCH2OH. Now this is no doubt a quaternary carbon, ये neo group हो गया है. ओके, और ये पांच कार्बन है. सो इट्स कॉमन नेम इज देयर, नियो पेंटाइल अल्कोहल. व्हाट इज द कॉमन नेम ऑफ दिस? नियो पेंटाइल अल्कोहल. एंड दिस इज नो डाउट ए प्राइमरी अल्कोहल. व्हाई? बिकॉज OH इज अटैच टू द प्राइमरी कार्बन.
So neopentyl alcohol and isobutyl isopentyl alcohol are primary. Do remember every time in MCQ did ask. तो इसलिए हमें मालूम है आइसो प्रोपाइल छोड़ के बाकी पूरे जो है आइसो ब्यूटाइल आइसो पेंटाइल आइसो हेक्साइल ऑल आर प्राइमरी. नियो पेंटाइल नियो हेक्साइल नियो हेप्टाइल दे विल बी ऑल प्राइमरी बिकॉज ओ एच विल बी अटैच टू द प्राइमरी कार्बन. नाउ आईयूपीएसी नेम दे दो क्या आएगा. लॉन्गेस्ट एंड में 1, 2, 3 यानी प्रोपेन 1-ol है 2,2-dimethyl आ गया 2,2-dimethyl प्रोपेन 1-ol प्रोपेन 1-ol. सो माई फ्रेंड डोंट इग्नोर द आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर. कई बार हम देखते हैं स्टूडेंट्स टॉपिक चालू होने के बाद डायरेक्ट मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन केमिकल प्रॉपर्टीज उसके ऊपर ही जाते हैं और पहले वाला पार्ट छोड़ देते हैं क्लासिफिकेशन या नॉमेनक्लेचर. तो उस पर भी क्वेश्चंस आ सकते हैं इवन एमसीक्यू आल्सो. ओके सो आई एम श्योर यू हैव अंडरस्टूड दिस पार्ट वेरी प्रॉपरली. सो डू वॉच द वीडियो अगेन एंड अगेन. शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड सर्कल. गिव द लाइक्स. ओके एंड डू सब्सक्राइब टू माई काटेसर केमिस्ट्री एंड काटेसर केमिस्ट्री शॉर्ट्स चैनल. थैंक्स अ लॉट.